नमस्कार। स्वागत है टेस्ट एस्ट्रोथेरेपी यूट्यूब चैनल पे। इस विगत 2 महीना से, मुख्यतः 1 महीना से, जब से मकर राशि में सूर्य का गोचर शुरू हुआ, मुख्यतः तुला, वृश्चिक, कन्या, इनका चेस्ट प्रॉब्लम, खांसी, सर्दी, बलगम, एज़मेटिक अटैक कुछ बढ़ा हुआ है। बहुत से ऐसे कुंडली इस समय आ रहे हैं, देख रहे हैं कंडीशन। आप सबको मैं इस क्षेत्र का क्या चिकित्सा इस समय करना आवश्यक है, ग्रह गोचर के अनुसार, ऋतु परिवर्तन के अनुसार। देखिए, इस बार जिस प्रकार का ऋतु बना, 1 महीना के अंदर 3-3 बारिश, 4-4 बारिश, ठंडक का बढ़ना घटना, टेम्परेचर बढ़ना घटना। अभी जैसे आज 8-9 तारीख टेम्परेचर हाई है और 10 तारीख को फिर एक लघुचाप जनित वृष्टि का वार्निंग आ चुका है। ये जितने सारे बारिश विशेषज्ञ है और उनके रिपोर्ट के अनुसार फिर ठंडा बढ़ेगा, फिर घटा, फिर बढ़ा, फिर गर्मी बढ़ा, फिर ठंडा हुआ। और इसमें सबसे ज़्यादा अफेक्टेड अभी ये 3 राशि मुख्यतः देख रहा हूँ, और कुछ हद तक मकर राशि वाले भी पीड़ित चल रहे हैं। मकर वाले सबसे ज़्यादा पीड़ित चल रहे हैं अभी। शनि के ऊपर सूर्य का जो गोचर चल रहा है, आप देखोगे जिनका पिताजी हैं घर में, बिना फालतू का बहस जो आवश्यक नहीं है फिर भी होता रहेगा आपके घर में। जिसका कुंडली में इस प्रकार का योग है, कहीं भी, चाहे नवमांश में हो या लग्न में हो या किसी और चार्ट में शनि में और सूर्य का युति हो, किसी भी घर में हो, तो उनके घर में भी ये डिस्टर्बेंस होता रहेगा। लेकिन अभी मैं ग्रह गोचर में पारिवारिक, सामाजिक संपर्क के ऊपर क्या हो रहा है ये बोलने के लिए नहीं बैठा। एस्ट्रोलॉजी बेस्ड ऑन प्रेजेंट सिचुएशन एंड डिजीज, केवल ये मैं जहाँ बैठा हूँ उड़ीसा के अंदर, यहाँ का रिपोर्ट नहीं देख रहा हूँ, क्योंकि ऑनलाइन बहुत से लोगों का कुंडली विश्लेषण करता हूँ तो भी उनसे भी पता चल जाता है कि अभी क्या चल रहा है, क्या स्थिति है। तो पूरा ये 1.5 महीना का मैं आकलन दे रहा हूँ। तो इस प्रकार के बीमारी बढ़े हुए हैं। कोरोना के कारण भी कह सकते हो, ओमिक्रॉन के कारण भी कह सकते हो, लेकिन ग्रह गोचर कह रहा है कि अभी ये स्थिति है। क्यों है? पहला, जो लोग सटन ड्राइव्ड हैं, शनि से चलने वाले, शनि से ऊर्जा पाने वाले, मकर, कुंभ, तुला, ये लोग जो बुध के 2 राशि, शुक्र के 2 राशि, शनि के 2 राशि, ऐसे 6 राशि वाले, इन सबका वो हाउस अफेक्टेड है और शनि अस्त है। तो इनको जो ब्लैक एनर्जी से शक्ति मिलना चाहिए था, या जो नील ऊर्जा मिलने वाला था, नीलांजन समाभासम रवि पुत्र जमाग्रजम बताया गया, वो मिलना बंद हो गया या कम हो गया। तो नेचुरली बीमारी बढ़ा। बाकियों को नहीं हो रहा ऐसा नहीं कहूँगा, लेकिन मात्रा कम है। क्या करना है? पहला, मैं जनरली किसी को रेमेडी नहीं देता,
एस्ट्रोलॉजी मीन्स नॉट रेमेडी। अब क्या है वो बाद में बात मेरे दृष्टिकोण से। पहला, उड़द का लड्डू लेना, उड़द का पिसा हुआ लड्डू बना, उड़द का दाल का पाउडर का बेसन का लड्डू इस समय बहुत कारगर हो रहा है। गाय का घी में अगर बनाए हैं तो, देसी गाय शुद्ध, मैं एस्ट्रोलॉजी में जब भी गाय बोलता हूँ शुद्ध देसी गाय का बात है, समझ लेना, जर्सी हॉस्टन फ्रीजियन का बात नहीं। दूसरा बात, शुद्ध देसी गाय का गोमूत्र फुल बोतल वार्म पानी में मिला के दिन भर पीना। तीसरा, नीम का तेल 2 बूंद नाक में डालना। चौथा, शुद्ध देसी गाय का घी 2 बूंद नाक में डालना। पांचवा, कभी कभार जिनका उम्र हो गया 45-50, तो शुक्र तारल्य, शुक्र दुर्बलता के कारण उनके अंदर कफ मात्रा बढ़ता है और उस समय गोचर भी सपोर्ट कर रहा है। तो गाय का घी, सौंठ का पाउडर, साथ में पिपली का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा हल्का वार्म करके इसको चाटना। नेक्स्ट है हरड़, उसको पाउडर करके गाय के घी में भूनना है, थोड़ा सा काला नमक मिलाना है, खाना है दिन भर। और मकर, धनु, कुंभ वाले प्लीज़ शनि का रेमेडी ना छोड़ें, जो भी अभी 7.5 के लिए कर रहे हैं। पीपल गज के नीचे पानी देना, तेल का दिया जलाना, हनुमान चालीसा करना, और हर महीना कुछ ना कुछ शनि बाबा के लिए दान दक्षिणा करना। ये जो रेमेडीज़ हैं, शनि तैलमर्दनम, हनुमान तैलमर्दनम, छाया दान, ये डिटेल बहुत सारे हैं, बहुत सारे वीडियो में बताया हूँ, तो आप सब जानते होंगे, क्योंकि जो लोग भी पीड़ित हैं, कष्ट में हैं, उनको पता होगा। रिपीट करने का ज़रूरत नहीं है, सबको पता है। जो लोग भी थोड़ा सा मेरे साथ लिंक में हैं, कनेक्शन में हैं, तो अगर इस प्रकार के समस्या में पीड़ित हो, आप जरूर एलोपैथी डॉक्टर के पास जाओ, दिखाओ। लेकिन मैं जिनको इस प्रकार का चिकित्सा करके सफल हुआ हूँ और बहुत पीड़ित थे, और आसपास भी दिख, हम एस्ट्रोलॉजर का आँख तो ऐसा ही रहता है कि अभी ये ग्रह का गोचर में व्यक्ति के अंदर क्या चेंजेस आ रहा है वो तो पता चल ही जाता है, देख ही लेते हैं, साइंटिफिकली भी देखते हैं, अनुभव से भी देखते हैं। इतना दिन से ग्रह गोचर को हम लोग ट्रैक करते करते आ रहे हैं, तो इस समय क्या चेंजेस आ रहा है सोसाइटी में, समाज में, लोगों में, हेल्थ में, परिवार में, धन में, मार्केट में, शेयर में, सट्टा में, अर्थव्यवस्था में, पारिवारिक संबंध में, खुद के ऊपर, तो ये सारा माइक्रो ऑब्जर्वेशन तो चलते रहता है। तो उसके तहत ये बात कह रहा हूँ, बस इंतज़ार करिए, शनिदेव थोड़ा सा पावर में आ जाए, उदय हो जाए और धनिष्ठा में प्रवेश आ जाए। और मेरा चैलेंज है कि ये जितने सारे अभी समस्याएं चल रहे हैं, ये सारे अपने आप खत्म हो जाएंगे। लेकिन इस बीच अगर किसी को ज़्यादा एग्रावेशन हो रहा है और एलोपैथी, होम्योपैथी सब कुछ करने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है ठीक, तो ये जो प्रयोग में बताया सुपर कारगर होता है। और इस समय तिल का तेल का प्रयोग छाती में लगाना, सरसों का तेल छाती में लगाना, पैर में अच्छा से मालिश करना, पीठ के पीछे सरसों और तिल का तेल लगाना, शनि बाबा को याद करके प्रभु सहायता करे, बहुत अच्छा रेमेडी आता है। और छायादान क्या होता है इस महीना आपको ज़्यादा समझ में आएगा। अगर शनिवार को छायादान कर सकते हो तो तुरंत रिजल्ट मिलता है। भाव भक्ति विश्वास के साथ करिए और कुंडली विश्लेषण ज्योतिष सीखने हेतु संपर्क
इसी प्रकार के एस्ट्रोलॉजिकल कंसल्टेंसी हेतु संपर्क पहले व्हाट्सएप एसएमएस या टेलीग्राम करें 9437580589 या फिर 9938727418 पे। और आपको टाइम बुक करना पड़ेगा पहले, और उसके बाद जाके मैं आपका कुंडली देखूंगा। प्रेशर तो है, बहुत सारे ऑलरेडी टाइम लेके रखे रहते हैं, तो आपका सीरियल आएगा, आपको टाइम दिया जाएगा, तभी आपसे बात कर पाऊंगा। डायरेक्ट बात ना करें। धन्यवाद।